सर ये स्वर्ण चंपा का पौधा है हमारे पास, और ये 21-21 के बैग में है। इसके अलावा हमारे पास 9-9 के बैग और 13-13 के बैग में भी 5 से 6 फुट की हाइट में पौधा अवेलेबल है। ये स्वर्ण चंपा जो है आप फार्म हाउस में लगाने के लिए और कोठी में लगाने के लिए बढ़िया पौधा है, क्योंकि इसमें पीले कलर का फूल आता है, उसमें खुशबू आती है और बहुत ही ज्यादा अच्छी खुशबू है उसकी। तो अगर किसी को फार्म हाउस में लगाना हो ना, तो ये पौधा आप जरूर लगाएं। बहुत बेस्ट पौधा है, स्वर्ण चंपा बोलते हैं इसको।